आज डिनर में हम मटर पुलाव और चिकन। और पता है, मेरी कलीग ने बोला क्यों ना साथ मिलके डिनर बनाया जाए। एंड आई वाज लाइक व्हाई नॉट। लक्ष्मी को कभी ना नहीं बोलती, स्पेशली किचन में हेल्प जो करे। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल मूड टू मील। आ चुकी मुझे ऑलरेडी मेरी फ्रेंड हेल्प करी थी, वो शूट करी थी, मैं कुक करी थी। तो हमने बस जल्दी से प्याज लाल किया, आलू फ्राई किया, लहसुन फ्राई किया। लाल प्याज करने के बाद हमने इसमें चिकन डाला है। चिकन भुनने के बाद मसाला रेडी कर लिया, वही अदरक लहसुन जीरा धनिया लाल मिर्च पाउडर हल्दी पाउडर, अच्छे से उसे पीस लिया। मसाले के साथ अगेन मैंने चिकन भुना है। देन टमाटर भी एक चॉप करके डाला था, फाइन चॉप कर लिया था। उसके बाद थोड़ा पानी डाल के चिकन को आप थोड़ा भुन लो, कुक कर लो और सर्व करो मटर पुलाव के साथ। काफ़ी टेस्टी था, मज़ा ही आ गया।